नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, मैं आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही अमेजिंग नुस्खे लेकर आए हुए हैं जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। अगर आपको पुराना से पुराना खांसी हो या सर्दी जुकाम हो तो उसमें इसका प्रयोग कर सकते हैं। कैसे प्रयोग करना है तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जितने भी हम वीडियो जो अपडेट करते रहेंगे वो सबसे पहले आप ही के पास जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जो जामफल का पत्ते होते हैं उसको लेना है। जामफल के पत्ते खांसी के लिए बहुत ही फायदेमंद नुस्खे माने जाते हैं। और तो चलिए दोस्तों कैसा इसका सेवन करना है उसको हम बताते हैं। सबसे पहले करना क्या है कि जो जामफल के पत्ते होते हैं उसके बीच वाले भाग को निकाल लेना है। ऐसे जो बीच वाला भाग है उसको निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको जो काला नमक होता है, काला नमक, इसमें भी इसको मिला देना है। ऐसे मिलाकर आपको करना क्या है कि इसको चबा चबा कर खा जाना है। चबा चबा कर खा जाना है और थोड़ी सी मात्रा में पानी को लेकर पी लेना है। इसका प्रयोग दिन में 2 बार करना है और पहले ही प्रयोग से आपको जो है इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। ये बहुत ही लाभदायक नुस्खे है, बहुत ही फायदेमंद नुस्खे है। अगर आप इसका प्रयोग एक बार करते हैं तो फर्स्ट ही प्रयोग में इसका असर देखना शुरू हो जाएगा। प्लीज़ दोस्तों, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए।